बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा लेक्चर बी कैटेगरी का है, पार्ट 2 का, जिसके अंदर हम कंप्यूटर के बारे में डिस्कस करेंगे। हमारा अगला टॉपिक है वो कंप्यूटर लैंग्वेज। इससे प्रीवियस लेक्चर्स में हमने बात की थी कंप्यूटर के अंदर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर्स के बारे में और उसके बाद फिर उसके फर्दर फीचर्स के बारे में। आज जो हमारे पास टॉपिक है वो है कंप्यूटर लैंग्वेज, कि कंप्यूटर लैंग्वेज क्या चीज़ है। लैंग्वेज चूँकि ज़बान को कहते हैं, कोई भी ऐसे कोड्स कह सकते हैं या कोई ऐसे फ्लो कह सकते हैं वर्ड्स का, लफ्ज़ों का, जो आपस में कम्युनिकेशन के लिए बोले जाते हैं, उसको फिर हम एक लैंग्वेज का नाम देते हैं, जिसको हम आम लफ्ज़ों में ज़ुबान कहते हैं। यानी कि एक शख्स दूसरे के साथ अगर कोई गुफ्तगू करता है तो वो उसको उसकी बात समझ आ रही होती है, उसके अल्फाज समझ आ रहे होते हैं जो वो ज़ुबान से बोल रहा होता है, तो उसको हम लैंग्वेज का नाम देते हैं। तो कंप्यूटर की भी अपनी एक लैंग्वेज होती है। कंप्यूटर भी एक ज़ुबान के ऊपर काम करता है, यानी कि जिसकी वजह से यूज़र और कंप्यूटर के दरमियान जो है वो कनेक्शन कायम हो जाता है। यानी कि यूज़र इस्तेमाल करने वाला जो है कंप्यूटर को, वो आसानी से उसके ऊपर दी जाने वाली जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको देख सकता है, और उसके बाद फिर कंप्यूटर आगे जो उनको रिस्पॉन्स देता है उनको भी वो आसानी से समझ सकता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कंप्यूटर लैंग्वेज क्या चीज़ है। द कंप्यूटर परफॉर्म्स इट्स फंक्शंस बेस्ड ऑन द इंस्ट्रक्शंस गिवन बाय द यूज़र। अब कंप्यूटर जो है वो इंस्ट्रक्शंस के ऊपर काम करता है। कौन सी इंस्ट्रक्शंस के ऊपर? जो उसको यूज़र की तरफ से जो है वो फ्राहम की जाती है, उन इंस्ट्रक्शंस के ऊपर उसने काम करना है। यानी कि उसको जो हदायत दे दी गई हैं कंप्यूटर को, उनके ऊपर उसने अपना एक रिस्पॉन्स तैयार करना है, उसके बाद फिर आगे जो है वो उसको यूज़र को फ्राहम कर देना है। तो उसके अंदर आगे एक चीज़ आती है हमारे पास, कंप्यूटर प्रोग्राम। अब कंप्यूटर प्रोग्राम क्या चीज़ है? यानी कि इंस्ट्रक्शंस जो कंप्यूटर को दी जाती हैं, जो चीज़ हम मालूम करना चाहते हैं, फाउंड करना चाहते हैं, वो उनका एक सेट, यानी कि इंस्ट्रक्शंस वो जो हदायत दी गई हैं कंप्यूटर को, उनका एक सेट होगा, उसको हम कंप्यूटर प्रोग्राम कहेंगे। द सेट ऑफ सच इंस्ट्रक्शंस रिटन फॉर ए पार्टिकुलर टास्क। यानी कि एक ख़ास मकसद के लिए जो भी कंप्यूटर को हम फ्राहम करते हैं, इंस्ट्रक्शंस का सेट जो है, उसको हम क्या कहेंगे जी? कंप्यूटर प्रोग्राम। अब कंप्यूटर प्रोग्राम जो है वो एक ख़ास ज़ुबान के अंदर कंप्यूटर को दिया जाता है, और कंप्यूटर भी आगे हमें जो है वो रिस्पांस देता है एक ख़ास लैंग्वेज में, एक ज़ुबान में। तो उसको फिर हम क्या कहेंगे? कंप्यूटर लैंग्वेज। द लैंग्वेज इन विच ए कंप्यूटर प्रोग्राम इज़ रिटन इज़ कॉल्ड एज कंप्यूटर लैंग्वेज। यानी कि जिस लैंग्वेज के अंदर, जिस ज़ुबान के अंदर उस कंप्यूटर लैंग्वेज को लिखा जाता है, उसको फिर हम प्रोग्राम को लिखा जाता है, उसको फिर हम क्या कहते हैं? कंप्यूटर लैंग्वेज, यानी कि उसी कंप्यूटर की ज़ुबान। ये था जी हमारे पास लैंग्वेज। उसके बाद फिर हम इसी लैंग्वेज को आगे फर्दर डिवाइड करते हैं दो हिस्सों में। द प्रोग्रामिंग लैंग्वेज फर्दर क्लासिफाइड एज, दो लैंग्वेज होती हैं, एक हमारे पास हाई लेवल लैंग्वेज और दूसरी लो लेवल लैंग्वेज। और लो लेवल लैंग्वेज को भी आगे फर्दर जो है वो डिवाइड किया जाता है, एक मशीन लैंग्वेज और दूसरी असेंबली लैंग्वेज। तो ये वाली वो लैंग्वेज है जिनके तहत जो है वो कंप्यूटर, कोई भी एक सिस्टम जो है वो अपना काम करता है। उसके बाद फिर हम बात करेंगे कंप्यूटर नेटवर्क की। कंप्यूटर नेटवर्क क्या चीज़ है? नेटवर्क चूँकि जाल को कहते हैं, यानी कि किसी भी एक वेब को, एक जाल को, दो या दो से ज़्यादा चीज़ें जब आपस में इंटरकनेक्टेड होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं, तो उसको हम फिर नेटवर्क कहते हैं। तो ये कंप्यूटर नेटवर्क क्या चीज़ है? यानी कि कंप्यूटर्स का आपस में जुड़ना, कंप्यूटर्स आपस में इंटरकनेक्टेड हो चुके हैं, एक दूसरे के साथ कनेक्शन उनका बना हुआ है, उसको हम क्या कहेंगे? कंप्यूटर नेटवर्क। सेट ऑफ टू और मोर कंप्यूटर्स कनेक्टेड टूगेदर इन ऑर्डर टू शेयर इंफॉर्मेशन एंड अदर सोर्सेज। अब कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं, उनका आपस में कनेक्शन है, किस काम के लिए? इंफॉर्मेशन और अदर सोर्सेज, यानी कि इसके अलावा दूसरे काम जो हैं वो आपस में शेयर करते हैं। इंफॉर्मेशन भी, मालूमात जो भी कंप्यूटर के पास एक के पास हैं, वो दूसरे के पास भी पहुंचाई जा सकती हैं, दूसरे से रिसीव भी की जा सकती हैं, आपस में ट्रांसफॉर्मेशन भी होती है इंफॉर्मेशन की। उसको हम क्या कहेंगे? फिर नेटवर्क कहेंगे, क्योंकि वो नेटवर्क के थ्रू ही काम हो रहा है।
यानी कि नेटवर्क के थ्रू जो है वो कंप्यूटर अपनी अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो अपना डेटा दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं और दूसरा अपने साथ, यानी कि कंप्यूटर आपस में एक दूसरे के साथ जो है वो यूज़र जो है वो इस्तेमाल नेटवर्क को करते हुए एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन का तबादला कर सकते हैं। कंप्यूटर इन द नेटवर्क आर कनेक्टेड विद एन अदर थ्रू केबल, सैटेलाइट्स और टेलीफोन लाइंस। अब बात ये सामने आती है कि वो कंप्यूटर्स आपस में कनेक्शन किस तरह होता है, यानी कि कौन सा ऐसा ज़रिया है, कौन से ऐसे सोर्सेज हैं जिनके ज़रिए आपस में वो इंटरकनेक्टेड होते हैं। तो वो वाले सोर्सेज जो हैं वो हमारे पास एक केबल्स के थ्रू हो सकते हैं, वो यानी कि तारों के थ्रू, या फिर सैटेलाइट्स के थ्रू, या फिर टेलीफोन्स के थ्रू। सैटेलाइट्स जो खला के अंदर छोड़े जाते हैं सिग्नल्स के लिए, साइंटिस्ट जो हैं वो ख़ास किस्म के बॉडीज़ ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो खला के अंदर छोड़ते हैं ताकि वो सिग्नल एक तरफ से कैप्चर कर रहे होते हैं, दूसरी साइड पे जो है वो सिग्नल को भेज रहे होते हैं, तो उनको सैटेलाइट्स कहते हैं। केबल्स के थ्रू भी हो सकते हैं ये, सैटेलाइट्स के थ्रू भी, या फिर ये टेलीफोन लाइंस के थ्रू भी ये नेटवर्क कायम हो सकता है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के दरमियान। उसके बाद फिर इनके आगे फर्दर कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस हैं इन नेटवर्क के। सबसे पहले हम एडवांटेज की बात करेंगे। कम्युनिकेशन विद ईच अदर, इसके ज़रिए हम कम्युनिकेट कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ बातचीत कर सकते हैं, राब्ता कर सकते हैं। शेयर डेटा एंड फाइल्स, उसके साथ साथ हम अपनी फाइल्स और डाटा को भी शेयर कर सकते हैं, यानी कि सिर्फ बात ही नहीं कर सकते, अपने डाटा को भी, अपने फाइल्स को भी उसके साथ शेयर कर सकते हैं दूसरों के साथ। कंप्यूटिंग पावर एंड स्टोरेज फैसिलिटीज़ कैन बी शेयर्ड। अब कंप्यूटिंग पावर एंड स्टोरेज फैसिलिटी, यानी कि कंप्यूटर के पास अगर कोई फैसिलिटी सहूलियत इस तरह की मौजूद हैं कि वो अपने अंदर डेटा को स्टोर करने की सलाहियत रखता है, तो उस डेटा को भी दूसरे के साथ जो है वो शेयर किया जा सकता है। उसके बाद फिर हमारे पास है हार्डवेयर सच एज प्रिंटर कैन बी शेयर्ड, यानी कि हार्डवेयर और जैसे प्रिंटर को भी हम शेयर कर सकते हैं। यानी कि प्रिंटर कैसे, यानी कि कोई भी चीज़ अगर हम हार्ड फॉर्म में निकालना चाहते हैं जो हमारे पास शॉर्ट फॉर्म में मौजूद है, मसलन कोई पेपर वगैरह या अगर कोई टेस्ट वगैरह है किसी चीज़ का, तो वो भी अगर हम निकालना चाहते हैं हार्ड फॉर्म में, तो वो हम प्रिंटर के ज़रिए बाहर निकाल सकते हैं, उसको भी हम शेयर कर सकते हैं, यानी कि कनेक्शन उसका भी कंप्यूटर के साथ लगा सकते हैं। फिर डिसएडवांटेज कौन से होंगे इसके, कुछ इसके जहाँ पे एडवांटेजेस हैं वहीं पे कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। वो कौन कौन से हैं? ए वायरस कैन स्प्रेड मोर इजीली, एक यानी कि कोई ना कोई इस तरह का भी मसला आ सकता है कि कोई वायरस भी क्रिएट हो सकता है, यानी कि वायरस भी उस नेटवर्क को ख़राब कर सकता है, वो इजीली क्रिएट हो सकता है। उसके बाद फिर एज डाटा इज शेयर्ड देयर इज़ ए रिस्क, यानी कि अगर जैसे जैसे डाटा जो है वो शेयर किया जाएगा तो उसके साथ साथ यानी कि रिस्क भी होगा। रिस्क किस चीज़ का होगा? रिस्क होगा मसलन कोई भी वो अगर डाटा वो सिक्योर भी है या नहीं है, यानी कि जिसको आप भेजना चाह रहे हैं उसके दरमियान कोई थर्ड पर्सन तो नहीं है, कोई थर्ड पार्टी तो नहीं है जो उस डाटा को लीक कर ले या उस डाटा को जो है वो देख ले, तो ये डाटा शेयर करने का भी एक जो है वो प्रॉब्लम आती है इसके अंदर। उसके बाद फिर इफ़ द सर्वर फेल्स ऑल द वर्क स्टेशन आर अफेक्टेड, सर्वर मसलन एक कंप्यूटर जिसके साथ सारे के सारे इंटरकनेक्टेड हैं कंप्यूटर्स, और एक मेन होता है जिसको हम सर्वर कहते हैं, जिसके थ्रू जो है वो हदायत दी जा रही होती हैं, सबको इंस्ट्रक्शंस दी जा रही होती हैं। अगर वो उसके अंदर ख़राबी आ जाए तो पूरे के पूरे नेटवर्क के अंदर ही ख़राबी आ जाती है, ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। उसके बाद फिर द कॉस्ट ऑफ इंस्टॉलिंग द इक्विपमेंट्स इज़ ग्रेटर, अब इसके अंदर बहुत सारे और भी इक्विपमेंट्स मसलन इंस्टॉल किए जाते हैं, कोई ऐप्स वगैरह, कोई इसके साथ साथ कोई सॉफ्टवेयर वगैरह भी स्टोर किए जाते हैं, तो उनके भी काफ़ी जो है वो कॉस्ट लगती है उनके ऊपर, ये इसके डिसएडवांटेजेस हैं। फिर आगे हम कंप्यूटर के ही रिलेटेड बात करेंगे, कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में। कंप्यूटर नेटवर्क क्या चीज़ है, उसके आगे फर्दर जो है वो टाइप्स कौन सी हैं। कंप्यूटर के नेटवर्क के आगे फर्दर जो है वो 3 किस्म के नेटवर्क के अंदर इसको तकसीम किया गया है। अगर इसको हम ग्रुप्स के अंदर क्लासीफाई करें, सबसे पहले हमारे पास कौन सा है जी? लैन, उसके बाद फिर मैन और वैन। ये याद रखना है कि ये कैपिटल लेटर्स में ही लिखे जाते हैं, LBABNB। लैन जो है ये कैपिटल लेटर्स में लिखा जाएगा, उसके बाद फिर ये मैन जो है ये भी कैपिटल लेटर्स में ही लिखा जाता है, ठीक है जी। अब इसका एब्रीविएशन क्या होगा? लोकल एरिया नेटवर्क। अब ये डिटेल में इंशाल्लाह हम जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे इनके बारे में। और उसके बाद फिर मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क हैं, तीनों ही नेटवर्क ही है। उसके बाद फिर वैन वाइड एरिया नेटवर्क।
यानी कि ये 3 नेटवर्क्स हैं जो फर्दर आगे कंप्यूटर के अंदर जो है वो इंटरकनेक्टेड का काम करते हैं। किस बुनियाद पे उनको तकसीम किया गया? उनके साइज़ के बुनियाद पे। यानी कि साइज़ कैसे? कुछ ऐसे नेटवर्क्स हैं जो बिल्कुल महदूद लिमिटेड थोड़े से यानी कि एरिया के अंदर काम करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा एरिया के अंदर काम करते हैं और कुछ उनसे भी ज़्यादा। तो ये हमारे पास एरियाज़ के हिसाब से, उनके साइज़ के हिसाब से जो है वो नेटवर्क्स की आगे फर्दर 3 टाइप्स होती हैं। इनकी डिटेल इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे। तो ये था हमारा आज का कंप्यूटर का छोटा सा एक टॉपिक। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स में हम बात करेंगे इसके नेटवर्क के अंदर डिटेल्स के बारे में। सो थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।